नमस्कार, मैं हूं मोबिना महक और आप देख रही हैं अनोखी सत्ता न्यूज पर। इस वक्त की खबर। कमिश्नरेट गाजियाबाद पुलिस द्वारा स्कूप कोच सिरप व फैंसीडी आई कोच सिरप की कालाबाजारी व तस्करी करने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह के सदस्य विभोर राणा एवं विशाल सिंह निवासी शास्त्री नगर सहारनपुर की तस्करी से अर्जित 12 करोड़ 55 लाख रुपए मूल्य की संपत्ति सीज।